करने दो, तुम पे इतनी सी ऑफ रोडिंग नहीं हो रही। और भैया तुम अपने नहीं बता रहे। अभी हम जा रहे हैं 16,455 4x4 ले रहे। हाँ मालिक ले आओ, इन सालों को इनकी औकात दिखाना है। लो भैया ये ले आओ मालिक फार्म टट्टी। अरे मालिक ये क्या देता, ले आ जाओ दूसरा लेकर आओ। बुलडोजर जल्दी से अपने पूरे टायर डाल ले और गदड़ी की व्यवस्था बन गई। मालिक ये कहाँ जा रहे हो? जाओ जल्दी से खतरनाक ट्रैक्टर लेकर आओ, इन 2 जनानी वालों की टक्कर का। लो भैया ये ले आओ मालिक, बुलडोजर के आगे